हाँ जी मोहन मुरली वालों, तो आज क्या स्पेशल लेके आए हो? बहुत ही स्पेशल आइटम है। जयपुर की खुद की तैयार करवा दी आपने। ग्लास पे देखिए, प्योर जयपुर की आइटम है। देखिए विद हैंड वर्क के साथ, विद हैंड टच के साथ प्योर दुपट्टा रहेगा। वर्क ये देखिए, प्योर दुपट्टा रहेगा। इसका लेस बहुत बढ़िया रहेगी और सारा बहुत ही प्यारा वर्क रहेगा। ग्लास कपड़ा रहेगा इसका, बहुत ही प्यारा नेक रहेगा। और दुपट्टे की ग्रेस देखिए आप, बहुत ही प्यारी दुपट्टे की ग्रेस रहेगी इसकी। फुल प्योर का दुपट्टा रहेगा। और ऐसे प्यारे प्यारे आर्टिकल के लिए मोहन मुरली को फॉलो कर लीजिए और जल्दी से जल्दी विजिट करें मोहन मुरली पे।